अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू व मगफिरातुहू। हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनके बारे में हमारा ध्यान नहीं जमता, यानी हमें अगर नॉलेज हो तो मेरा ख्याल है हम उन छोटे छोटे अपने जो हमारी हरकत व सकनात हैं उस पे भी हमें अल्लाह करीम से बहुत ज़्यादा अजर वसूल कर सकते हैं। वो जो सुनतें जो हमें पता है लेकिन हम उसको प्रैक्टिस नहीं करते क्योंकि हमें उनकी उस तरह से अहमियत पता नहीं होती। तो जैसे हम छींक मारते हैं, स्नीजिंग, छींकना, तो अगर हम छींक मारते हैं तो उसमें अल्लाह पाक का कितना करम हो जाता है, कितने जरासीम हमारे जिस्म से बीमारियां हमारे गले नाक मुंह से निकल जाती हैं। तो उस पे हम अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। लोग कहते हैं कि हमने अल्लाह का शुक्र तो अदा किया, छींक मारी, दिल में कर लिया, लेकिन सुन्नत क्या है कि जब आपको छींक आए तो छींकने के बाद यानी छींक मारते हुए आप अपने बाजू को मुंह के आगे रखें ताकि जरासीम ना फैले, ये सुन्नत है। और उसके बाद आप अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन जोर से कहें, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कह सकते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कह सकते हैं, और बेहतरीन क्या हो जाएगा कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ठीक है, आपने जब ये कहा ऊंची आवाज में तो फिर क्या है, अब जितने लोगों के कान में ये आवाज आई है वो आपको क्या कहेंगे, यरहमुकल्लाह। अगर तो मर्द ने छींक मारी है, ये थोड़ा सा फर्क है, अगर इसको ज़हन में रख लिया जाए तो और अच्छा हो जाएगा कि मर्द अगर छींका है तो आप यरहमुकल्लाह कहें, और अगर लड़की की छींक है तो यरहमुकिल्लाह कहें। तो ये भी सुन्नत है। इसके अलावा अगर जवाब आप नहीं देते, किसी ने अल्हम्दुलिल्लाह कहा है तो ये खिलाफ सुन्नत हो जाएगा। ठीक है, और अगर किसी ने अल्हम्दुलिल्लाह नहीं कहा ऊंची आवाज में तो उसका आप जवाब देते हैं तो ये भी खिलाफ सुन्नत है। यानी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सुन के जवाब देना है आपने। और फिर और भी आगे है कि जो यरहमुकिल्लाह कहे यानी जवाब दे, और यरहमुकल्लाह से जो जवाब देता है अब छींकने वाला फिर उसको एक जवाब दे, यादिकुमुल्लाह व युस्लिहु बालकुम, कि अल्लाह करीम आपको हदायत दे और आपके हवाल दुरुस्त कर दे। और अगर किसी को बार बार छींक आ रही है यानी जुकाम हो गया है तो उसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या तरीकाकार था, वो सही मुस्लिम में है कि उसका जवाब फिर 3 बार से ज्यादा, अगर किसी ने छींका उसने अल्हम्दुलिल्लाह कहा, आपने यरहमुकिल्लाह कहा, और उसके बाद बार बार छींक रहा है तो फिर जवाब देना आप पे जरूरी नहीं है, क्योंकि आपने फरमाया था कि लगता है कि तुम्हें जुकाम हो गया है यानी आप बीमार हो। 3 बार मसनून है जवाब देना। और मुंह के आगे हाथ या कपड़ा बाजू रख लेना, ये भी मसनून है, सुन्नत है, तिरमिज़ी शरीफ में ये बात बयान है। और जब आप महफिल में बैठे हों, मस्जिद में नमाज हो रही हो, तो कोशिश करें कि छींक की आवाज़ को आप पस्त करें ना। और हज़रत अली करमल्लाहु वजहू का भी हमें कौल इस बारे में मिलता है कि जिसने छींक का जवाब सुनकर, ठीक है ना, किसी को छींक आई और उसने अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कहा, तो अब सुनने वाला अगर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हालिन मा कैना, ठीक है, अगर ये कह देता है तो कभी क़यामत तक उसके कान और दांत में दर्द नहीं होगा। ये हज़रत अली करमल्लाहु वजहू से रवायत है। तो लिहाजा हमें चाहिए कि अगर हम छींक सुने या छींक मारें तो इस सुन्नत का खासुल खास ख्याल रखें, क्योंकि हम अल्लाह का शुक्र किस बात पे अदा करें, एक तो हमारे जिस्म से जरासीम जो हमारे लिए नुकसानदेह थे वो निकले, और दूसरा ये है कि हमारा वो जो ENT का ये सारा सिस्टम है उसमें ब्लॉकेज नहीं होती, क्योंकि वो इतनी तेज स्पीड से हम छींकते हैं कि सारे जरासीम आउट हो जाते हैं और वो सारे रास्ते जो हैं वो खुल जाते हैं। और इसके साथ ये भी है कि जब हमने छींक मारी तो हमारा चेहरा इतना डिफेस हो गया था कि अब दोबारा छींकने के बाद हम सही हाल पे आ गए। ठीक है, हमारा चेहरा, हमारे असाब दुरुस्त हो गए तो हम उस पे अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं। और इसी तरह जमाई भी है कि जो बंदा, पहली बात तो ये है कि मोमिन लेजी नहीं होता, वो एक्टिव है, चुस्त है, ठीक है, सुस्त नहीं है, बावजू रहता है। उसे एक नमाज के बाद दूसरी नमाज की फिक्र है, उसको हुकूक लिबाद की फिक्र है, उसको अपने कुरान तस्बीहात अज़कार की फिक्र है, तो वो ताज़ा दाम रहता है। मोमिन जो है उसको यानी जमाई नहीं आनी चाहिए, लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा थके हुए हैं, जमाई आ जाती है, तो फिर उस पे आप अपने मुंह को बंद करें, क्योंकि जब मोमिन जमाई लेता है तो शैतान उसके अंदर जाके बाहर निकल के उसका ठट्ठा और मजाक उड़ाता है, इस्तेहजा करता है कि देखो देखो ये कैसी रंग बिरंगी शक्लें बना रहा है।
تو لہٰذا آپ جب بھی جمائی آئے تو آپ نے اپنے منہ کو ات الوسع بند کرنے کی کوشش کرنی ہے، دور کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ یہ بخاری شریف میں ہے کہ حت الامکان جمائی دور کرنا سنت ہے، اور مشکات شریف میں ہے کہ جمائی آئے تو منہ پر ہاتھ رکھنا سنت ہے۔ تو لہٰذا آپ نے جمائی نہیں لینی، جمائی کو روکنا ہے، سست نہیں ہونا، کیونکہ انبیاء اور بالخصوص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جمائی کبھی نہیں لی، لیکن ہم کیونکہ تھوڑے لیزی ہو چکے ہیں، اللہ کریم ہمیں ویسے ہی تر و تازہ انشاءاللہ کر دے، بارک اللہ باذن اللہ، تو پھر ہم نے اگر کبھی بہت تھک گئے ہیں اور جمائی ایسے غیر ارادی طور پہ آ رہی ہے تو پھر آپ اس کو کنٹرول کریں، منہ بند کریں، منہ کے آگے اپنا بازو ہاتھ کپڑا رکھیں، ٹھیک ہے نا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ و مغفراتہ۔